तोता और उसका बच्चा डेजर्ट पर एक छोटी लकड़ी की गाड़ी में रंग बिरंगे पत्थर भरकर लाते हैं। फिर बड़ा तोता और उसका बच्चा मिलकर उन पत्थरों से एक मजबूत दीवार बनाने लगते हैं और देखते ही देखते पत्थरों का एक सुंदर छोटा किला तैयार हो जाता है। फिर दोनों तोते किले के ऊपर मजे से खेलते हैं। एक दिन तोते अपने दीवार पर नहीं होते हैं, तभी एक नीला तोता आकर दीवार पर धक्का मार देता है और उसे गिरा देता है। फिर दोनों टूटे किले को देख उदास होकर रोने लगते हैं, क्योंकि आप अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।